MS PowerPoint 2016 के इस अध्याय में आज आप सीखेंगे स्लाइड में एनिमेशन और साउंड इफेक्ट्स देना। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। आजकल किसी भी तरह के प्रेजेंटेशन के लिए, जैसे कि बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, स्कूल कॉलेजेस में प्रेजेंटेशन देने के लिए, किसी भी तरह की रिपोर्ट दिखाने के लिए पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन का उपयोग किया जाता है। पावर पॉइंट में आप एनिमेशन का उपयोग करके स्लाइड्स को वीडियो की तरह बना सकते हैं, जिससे सामने वाले व्यक्ति को लगे कि वो वीडियो देख रहा है। इस ऑप्शन से स्लाइड के एक एक ऑब्जेक्ट पर विभिन्न प्रकार का एनिमेशन लगाया जा सकता है। चलिए हम आपको स्लाइड में एनिमेशन देना बता देते हैं। स्लाइड में एनिमेशन देने के लिए एनिमेशन टैब पर क्लिक करें। अभी यहाँ पर जितने भी ऑप्शंस दिखाई पड़ रहे हैं ये सभी डिसेबल्ड हैं। आपको जिस टेक्स्ट पर इफेक्ट देना है उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करें। मान लीजिए हम टाइटल पर इफेक्ट देना चाहते हैं, इसलिए हम उसे सिलेक्ट कर रहे हैं। देखिए एनिमेशन ब्लॉक के सभी ऑप्शंस इनेबल हो गए हैं। इनकी सहायता से आप एनिमेशन इंसर्ट कर सकते हैं। इसके अन्य ऑप्शंस के लिए इस ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करें। इसमें आपको 4 तरह के इफेक्ट्स मिलेंगे। एंट्रेंस इफेक्ट, जिससे ऑब्जेक्ट को या टेक्स्ट को स्लाइड शो के दौरान स्पेशल इफेक्ट के साथ प्रवेश करवाया जा सकता है। एम्फेसिस इफेक्ट, ऑब्जेक्ट या टेक्स्ट को स्लाइड पर हाईलाइट करने के लिए ये इफेक्ट लगाया जा सकता है। एग्जिट इफेक्ट, इससे ऑब्जेक्ट या टेक्स्ट को स्लाइड शो के दौरान स्लाइड से एग्जिट इफेक्ट के साथ हटाया जा सकता है। मोशन पाथ्स, इस इफेक्ट से ऑब्जेक्ट या टेक्स्ट को स्लाइड पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर विभिन्न प्रकार से मूव करवा सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं किस तरह से इन ऑप्शंस को यूज करने पर स्लाइड पर इफेक्ट पड़ेगा। सबसे पहले हमको जहां पर ये एनिमेशन डालना है उस टेक्स्ट को हमने चुन लिया और अब हम ऐड एनिमेशन पर जाकर के सबसे पहले चुन लेते हैं एंट्रेंस इफेक्ट। यहां पर हमने व्हील इफेक्ट चुना है। इसमें देखिए टेक्स्ट स्लाइड पर इस तरह से आते हुए दिखाई देता है। अब हम एम्फेसिस इफेक्ट यूज कर रहे हैं। इसके लिए हमने चुना है वेव इफेक्ट। अब ये देखिए ये इस तरह से आपकी स्लाइड पर नजर आएगा। अगला हम ऑप्शन चुन रहे हैं मोशन पाथ्स। मोशन पाथ्स में से हमने चुना है शेप्स। अब चूंकि हमने सर्कल चुना तो यहाँ पर जब हमारा टेक्स्ट मूव होगा तो वो उसकी मोशन सर्कुलर होगी। अगर हम कोई और मोशन चुनेंगे तो वो उस मोशन में मूव करेगा। इसके बाद हम ले रहे हैं एग्जिट इफेक्ट और इसको हम यूज करेंगे सबसे लास्ट में जब आपको टेक्स्ट हटाना हो। यहाँ पर हमने चुन लिया बाउंस। इसको चुनने पर ये देखिए जो टेक्स्ट है ये बाउंस होते हुए एग्जिट करेगा। अब हम इसको वापस नॉर्मल कर देते हैं, सारे एनिमेशन यहाँ से हटा देते हैं। अभी ये जो सारे ऑप्शंस हमने आपको बताए थे, यदि आपको उनके और ऑप्शंस चाहिए तो वो आपको यहाँ से मिलेंगे। जैसे एंट्रेंस में आपको यहाँ पर ये इतने इफेक्ट्स दिखाई दे रहे हैं। अब अगर इनके अलावा आपको और एंट्रेंस इफेक्ट्स चाहिए तो आप मोर एंट्रेंस इफेक्ट्स पर क्लिक करें तो ये देखिए ये आपको इतने सारे इफेक्ट्स यहाँ पर मिल जाएंगे। इसी तरह से आप मोर एम्फेसिस इफेक्ट्स, मोर एग्जिट इफेक्ट्स, मोर मोशन पाथ्स पर जाकर के और ज्यादा इफेक्ट्स देख सकते हैं। अभी हमने आपको सारे ये इफेक्ट्स बता दिए एक बार। अब हम इस टाइटल के लिए एक इफेक्ट चुन लेते हैं। मोर एंट्रेंस इफेक्ट्स में जाकर के हम यहाँ से इफेक्ट चुनेंगे। अब इनमें से जिस भी इफेक्ट पर आप क्लिक करेंगे प्रीव्यू में आपको वो इफेक्ट पीछे दिखाई देगा, तो आपको पता चल जाएगा कि ये इफेक्ट किस तरह से स्लाइड पर नजर आएगा। जैसे फ्लाई इन पर टेक्स्ट
इस तरह से एंटर होगा, व्हील पर इस तरह से एंटर होगा। मान लीजिए हमने व्हील चुना और अब हम इसको अप्लाई करने के लिए ओके पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अप्लाई करने पर यहाँ पर 1 नंबर आ गया है। इसका मतलब है इस टेक्स्ट पर हमने एक एनिमेशन दे दिया है। इस पर हम एक और इफेक्ट लगा देते हैं। इसको सिलेक्ट करके हम ऐड एनिमेशंस में जाएंगे और उसके बाद हमने इस पर एक और लगा दिया, ग्रो एंड टर्न। ये एक और इफेक्ट लगा दिया। तो ये देखिए, अब यहाँ आप देख सकते हैं टाइटल पर 1 और 2 ये 2 नंबर्स दिखाई पड़ रहे हैं, जिसका मतलब ये है कि इस पर 2 इफेक्ट्स लग गए हैं। एक बात का ध्यान रखें, यदि आपने इससे ज्यादा इफेक्ट्स दिए होंगे तो जो इफेक्ट्स पहले दिए होंगे वो पहले दिखाई पड़ेंगे। मतलब जब आप स्लाइड शो में देखेंगे तो एक के बाद एक ये दोनों इफेक्ट्स नजर आएंगे। यदि हमें 2 इफेक्ट्स नहीं चाहिए तो 2 में से एक को रिमूव कर देंगे। जो भी इफेक्ट नहीं चाहिए उस पर क्लिक करके डिलीट बटन प्रेस कर दें। ये देखिए वो इफेक्ट यहां से चला गया। अभी हमने टाइटल पर एनिमेशन दे दिया है और नीचे जो पॉइंट्स दिखाई पड़ रहे हैं हमें उन पर अभी एनिमेशन देना बाकी है। यदि आप चाहते हैं कि नीचे लिखे सभी पॉइंट्स एक साथ आ जाएं, तो आप इन्हें सिलेक्ट करके एनिमेशन दे दें। जैसे हमने इनको सबको एक साथ सिलेक्ट कर लिया है और यहां से हमने एनिमेशन सिलेक्ट कर लिया है। अब ये देखिए सारे पॉइंट्स एक साथ आ रहे हैं और इन सभी पर 2 नंबर डला हुआ है, यानी इन सब पर एक साथ एक ही एनिमेशन लगा है। अब अगर आप चाहते हैं कि ये पॉइंट्स एक एक करके आएं, तो इस बॉक्स को सिलेक्ट करके इफेक्ट दे दें। जैसे हमने इस बॉक्स को सिलेक्ट कर लिया है और इसमें फ्लाई इन इफेक्ट दे दिया। अब ये देखिए एक एक पॉइंट बारी बारी से यहाँ पर आ रहा है और हर पॉइंट पर अलग नंबर डला हुआ है। यहाँ एक और बात का ध्यान रखें कि प्रेजेंटेशन में जिस टेक्स्ट पर पहले एनिमेशन दिया होगा वो टेक्स्ट पहले आएगा और जिस टेक्स्ट पर बाद में एनिमेशन दिया होगा वो बाद में आएगा। अब एनिमेशन लगने के बाद यदि आप देखना चाहते हैं कि आपकी स्लाइड किस तरह दिखेगी, तो अपर लेफ्ट कॉर्नर में आप प्रीव्यू ऑप्शन पर क्लिक करके ये देख सकते हैं। ये देखिए पूरी स्लाइड आपके सामने इस तरह से प्रेजेंट हो जाएगी। आप चाहें तो इसे एनिमेशन पेन में जाकर यहां से भी प्ले कर सकते हैं। आइए आपको कुछ और ऑप्शंस बताते हैं। उसके लिए यहां पर ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करें और इस मेन्यू में से इफेक्ट ऑप्शंस पर क्लिक करें। यदि आप चाहते हैं कि टाइटल के साथ कोई साउंड इफेक्ट भी आ जाए तो साउंड ऑप्शन के सामने वाले मेन्यू पर क्लिक करें। यहाँ पर आपको अलग अलग साउंड्स मिल जाएंगे। इसमें से जो भी साउंड आप चाहते हैं उस पर क्लिक करें। मान लीजिए हमको ये साउंड चाहिए, हमने इसको सिलेक्ट कर लिया। अब नेक्स्ट ऑप्शन है एनिमेट टेक्स्ट। यहाँ से आप ये चुन सकते हैं कि आपका टेक्स्ट एक साथ आ जाए या एक एक वर्ड करके आए या फिर एक एक लेटर करके आए। मान लीजिए हमने बाय लेटर चुना। अब ओके पर क्लिक करें। ये अभी यहाँ पर हमने देखा कि एक एक लेटर करके आ रहा है और हर लेटर के साथ एक साउंड भी आ रहा है। यदि आपको ये इफेक्ट और सेटिंग सही नहीं लग रहे तो वापस टाइटल को सिलेक्ट करें, इफेक्ट ऑप्शन पर जाएं और बाय लेटर के बदले हमने इसको ऑल एट वंस कर दिया है। अब हम जब ओके करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एक साउंड के साथ पूरा टेक्स्ट आ गया है। वैसे ही आप नीचे वाले टेक्स्ट पर भी इफेक्ट दे सकते हैं। यदि आप साउंड इफेक्ट हटाना चाहते हैं तो ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करें। अब इफेक्ट ऑप्शंस पर क्लिक करके साउंड ऑप्शन में जाएं तो यहाँ जो भी इफेक्ट है उसे हटाने के लिए मेन्यू में नो साउंड सिलेक्ट कर लें। अब ओके पर क्लिक करें। अब देखिए
इसको ओके करने पर यहाँ पर साउंड नहीं आया है। ये स्लाइड पर हमने एनिमेशन ऐड कर दिए हैं और अब स्लाइड को फुल स्क्रीन पर देखने के लिए हम F5 की प्रेस करेंगे। यहाँ पर ये ब्लैंक स्क्रीन आ रही है। इस पर टेक्स्ट लाने के लिए हम राइट एरो की प्रेस करेंगे या फिर माउस से क्लिक करेंगे। ये देखिए अब एक एक करके यहाँ पर टेक्स्ट आता जा रहा है। स्लाइड शो से संबंधित और जो भी डिटेल्स हैं वो हम आपको आगे की वीडियो में बताएंगे। अब फुल स्क्रीन से बाहर आने के लिए एस्केप की प्रेस करें। MS PowerPoint 2016 के इस अध्याय में आपने सीखा स्लाइड में एनिमेशन और साउंड इफेक्ट देना। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।